क्या आप जानते हैं 2025 में दुनिया की 80% कंपनियां अपने कस्टमर सर्विस में एआई चैट बॉक्स का इस्तेमाल कर रही हैं। तो चलिए इसी साथ मैं आपको बताती हूँ एआई के कुछ फ़ायदे और कुछ नुकसान जो आप जानकर हैरान हो जाओगे। फैक्ट नंबर 1, 2025 में हर 3 में से 2 मोबाइल ऐप्स में एआई फीचर्स होंगे। अब आपका फ़ोन सिर्फ स्मार्ट नहीं सुपर स्मार्ट होगा। फैक्ट नंबर 2, 2025 में एआई इंसानों की आवाज़ को हूबहू कॉपी कर सकता है। अब एआई आपकी आवाज़ में गाना गा सकता है या आपके नाम से कॉल कर सकता है। फैक्ट नंबर 3, एआई के जितने एडवांटेज हैं हमारे लिए उससे ज़्यादा हमारे लिए डिसएडवांटेजेस भी है। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो डू सब्सक्राइब फॉर मोर।